ये मेरी डॉग बीमार थी इसलिए इनको ना मेडिसिन दे रहा हूँ। ये मेडिसिन देने लगा हूँ और साथ में इनके एग दिए क्योंकि इसमें ताकत होती है और जो बीमारी है वो जल्दी ख़त्म हो जाती है। इनको बीमारी आई है रानीखेत की। मैंने इनके साथ रखे थे मुर्गे, तो उनकी वजह से जो है ना इन्हें बीमारी आ गई थी और 2-3 दिन से मैं ये दे रहा हूँ फार्मूला, और बहुत अच्छा फार्मूला है ये। साथ जो एग देता हूँ ना वो उससे इनकी एनर्जी जो है ना वो पूरी हो जाती है। और इसके साथ ये मेडिसिन है, सियानों को है, है ये वाली, ये दो इनको दूंगा पानी में। ये पानी रखा हुआ है।